सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल कामबोज ईशान को और इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको मिलती रहे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशंस सबसे पहले। भारतीय टीम के लिए बुरी खबर आ रही है। मैंने इस वीडियो का टॉपिक पूरे YouTube पे सर्च किया पर कहीं नहीं आया। मैं सबसे पहले आपको न्यूज़ दे रहा हूँ कि तीसरा दिन बहुत ज़्यादा बारिश आ रही है। मैं उसे अभी लाइव टीवी में देख रहा था और उसकी मैं आपको न्यूज़ दे रहा कि कितने रन हुए और कितने विकेट गिर चुके हैं साउथ अफ्रीका से। साउथ अफ्रीका इस समय लीड में है। भारत ऑल आउट हो गई थी 280 के करीब और तीसरा दिन शायद कोई ओवर ना डाला जाए क्योंकि बहुत तेज़ बारिश आ रही है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।